بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ثم الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد خصوصا کہ کربلا میں آج اتنا بڑا دھماکہ ہوا اور کتنے مسلمانوں کی جان بھی اللہ تعالیٰ ان سب پر رحمت نازل فرمائے اور ظالموں اور ان جہنمیوں کو جلد از جلد واصل جہنم کرے جو یہ عذاب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ باقی تمام مومن مومنات کی جان مال آپ کی حفاظت فرمائے ضرور پڑھ دیں محمد اللہ صلی اللہ علیہ محمد ہماری گفتگو سورہ مریم آیت نمبر 43 میں ہم تقریباً یہاں تک پہنچے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد سے جس کے بارے میں نے توضیح دے دی کر دیا اس بات کو بیان فرماتے ہیں کہ یا عورت اب جب انی قد جانی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا اب جب کہ میرے پاس علم آ گیا ہے اور آپ کے پاس علم نہیں آیا تو آپ میرا اتباع کریں اہدک صراطا سویا میں آپ کو سیدھے راستے کی ہدایت کروں گا کل میری اس پر گفتگو ہو گئی مفصل میں نے عرض کر دیا کہ صاحبان علم کیا ہیں علم کیا ہے اور علم کے آثار کیا ہیں علم کے فائدے کیا ہیں اور آج تک ہماری ذمہ داری کیا ہے جس کی طرف توجہ دلائی گئی امید ہے انشاءاللہ کہ ہم اس پر عمل کریں گے انبیاء علیہ السلام کا کام ہی یہ تھا کہ علم یقینیات اور دلائل سے بات کریں علم یقینیات اور دلائل الگ الگ نام ہیں ایک ہی چیز کے وہ چیز کی جو واقعیت رکھتی ہو اور حقیقت رکھتی ہو اور مطابقت رکھتی ہو ریالٹی علم بھی اس کا نام واقعیت بھی اس کا نام ہے اور حقیقت بھی اس کا نام ہے سچ بھی اس کا نام ہے انبیاء علیہ السلام نے کبھی بھی مغالطے سے کام نہیں لیا انبیاء علیہ السلام نے کبھی توریے سے کام نہیں لیا انبیاء علیہ السلام نے جیسے ہم کہتے ہیں باتیں بنانے سے کام نہیں لیا جو چیز تھی سامنے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم تیری اطاعت کرنے کے لیے تیار ہیں بس تو ایسا کر لے ایک سال ہمارے بتوں کی پرستش کر لے پھر باقی ہم کر لیں گے باقی ہم تیرے خدا کی عبادت کریں گے حضور اکرم نے فرمایا نہ ایک سال نہ ایک دن نہ ایک مہینہ نہ ایک بار ہمارا موقف کلیئر ہے آپ کو آنا ہو تو آ جائیے ورنہ ہمارے یہاں مسئلیت ہوتی ہیں صورتحال کو دیکھا جاتا ہے کہ شاید تھوڑا سا یوں کر لیں تو یہ کام ہو جائے گا کیونکہ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم حقائق کو نہیں جانتے ساری حقیقت ہمارے سامنے واضح نہیں ہے اگر ساری حقیقتیں واضح ہو جائیں تو ہم کچھ اور ہو جائیں لیکن ساری حقیقتیں ہمارے سامنے واضح نہیں اس لیے ہم بعض مرتبہ مصلحت ضرورت کوشش تقیہ توریہ یہ ہمارے ہیں انبیاء علیہ السلام کے ہاں بالکل اس طرح کی کوئی بات نہیں ابھی ایک چیز کی طرف اشارہ کروں گا لیکن وہ بھی صرف سمجھانے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا ورنہ وہ خدا نخواستہ کوئی دھوکہ دینا یا توریہ کرنا مراد نہیں تھا اگلی آیت جس میں ہم پہنچتے ہیں آیت نمبر 44 میں اللہ سبحانہ وتعالی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان اس بات کو جاری کرتا ہے یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا اے چچا یا ابتے لا تعبد الشیطان شیطان کی عبادت نہیں کرو ان الشیطان کان للرحمن
अशिया अगली आयत इससे मिली हुई है या अब इन्नी अखाफो अन यमसक अजाब मिन रहमान फतकुना लिशैतान वलिया। ये दो आयतें खासी वजाहत के साथ इस बात को अर्ज कर रही हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान मजीद में मुख्तलिफ जगहों पर इस बात को वाज़े किया है या बनी आदम अल्लाह का बदल शैतान वो अने बुदूनी शैतान की इबादत मत करो और मेरी इबादत करो। शैतान की क्या उस तरह से इबादत होती है जिस तरह से अल्लाह की इबादत होती है? नतीजतन यस, टाइप नो। ऐन मुमकिन है कि शैतान की इबादत पे नमाज ना हो, ऐन मुमकिन है शैतान की इबादत पे रोजा ना हो, ऐन मुमकिन है शैतान की इबादत पे नमाज भी हो रोजा भी। रहमान की इबादत में एक ही चीज है, वो क्या है? इन तमाम वाजिबात को करना है, इन तमाम मुहर्रमात को छोड़ देखिए। अगर ये नहीं किया तो बाकी सब कुछ होगा लेकिन बंदगी नहीं होगी। किसकी बंदगी नहीं होगी? अल्लाह सुभान व तआला। लेकिन शैतान की इबादत में हो सकता है ये अमल हो सकता है ये अमल ना हो। जैसे फिरौन है, शैतान की इबादत करता था, ना नमाज है ना रोजा है ना हज है ना ज़कात है, लेकिन क्या है? अपने ताकत की बिना पर, अपने माल के बिना पर, अपनी फौज के बिना पर शैतान की इबादत या शैतान की इताअत करता। तो इंसान, अब हमारा तो उन लोगों से ताल्लुक नहीं है, हम तो अपनी डेली लाइफ की बात करेंगे, इसलिए हमारे लिए जरूरी कि हम इस बात का मुतालिया करें कि आया हमारी इबादत शैतान के लिए या हमारी इबादत रहमान के लिए। इसकी असेसमेंट जरूरी है और इसकी असेसमेंट हर रोज और हर वक्त जरूरी है। क्यों? इसलिए ऐन मुमकिन है कि हम समझ रहे हो कि हम रहमान की इबादत कर रहे हैं लेकिन खुदा ना खास्ता शैतान की इबादत हो रही हो। कैसे पॉसिबल है? एक लम्हे में बात क्लियर हो जाएगी। इसकी पॉसिबिलिटी इस तरह से, आप कर सब कुछ रहे हैं उसके बाद लोगों से तारीफ एक्सपेक्ट करें। जब आपने तारीफ एक्सपेक्ट की इसका मतलब आपने उसके लिए नहीं किया, आपने शैतान की। आप कर सब कुछ रहे हैं साथ साथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लोग देखेंगे मुझे, मेरी इज्जत करेंगे, मेरा नाम बड़ा होगा। ये जो सारी चीज होती है कयामत में जब इंसान जाएगा तो बहुत से अमाल का वो अल्लाह ताला से कहेगा, पढ़ने वाले मेरे ये अमाल मेरा क्या हुआ? अल्लाह ताला कहेगा हाँ अमल तो किया था। जो आयत की तशी मैंने पहले भी अर्ज की, वमन यअमल मिथकाला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिथकाला ज़र्रतिन शर्रन यरा। ज़र्रा बराबर भी होगा वो देखेगा, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो। तो इमाम से पूछा गया देखेगा क्यों? उसका अजर नहीं मिलेगा? कहा हो सकता है उसने अच्छा अमल किया और ज़ाया कर दिया। ये الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالصدقاتكم بالمن والاذى। ए ईमान वालों, अपने सदके को मिन्नत जताकर और अजियत करके बातिल मत करो, यानी आपने किया भी और उसके बाद आपको मिला भी। किया बहुत से बुरे काम होंगे, दिखाए जाएंगे, अल्लाह इसका अजाब, तूने तौबा कर ली थी, तूने इस्तगफार कर लिया। इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि हम अपने हर अमल से पहले, अपने अमल के दौरान और अपने अमल के बाद, तीनों पीरियड्स ऑफ असेसमेंट्स में इस बात को चेक करें कि आया हमारा ये काम अल्लाह सुभान व तआला के लिए हाँ है और रहेगा। अगर ना हो तो उसको छोड़ नहीं सकते, कहते ये तो शैतान के लिए हो गया इसलिए छोड़ दें। नो, आपके पास एक ही चॉइस है। चॉइस क्या है? इस्लाह करें। क्यों? जैसे कि बंदगी है अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा हमारे पास चॉइस नहीं है। अगर चॉइस नहीं है तो फिर हम क्या करें? हम काम से पहले ही, जैसे हमने अर्ज किया, बहुत से लोग कहते हैं नमाज शुरू करते हैं ख्याल ही नहीं आता कि नमाज पढ़ें, तवज्जो ही नहीं होती, बहुत बड़ा मसला है, इसको छोटा नहीं लिया जा सकता। कहने दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ रहे हैं, 5 मरतबा में 5 सेकेंड तवज्जो नहीं है। लोग कहने वाले कहते हैं, बताने वाले बताते हैं, क्या किया जाए? हमने एक छोटा सा फॉर्मूला बताया कि नमाज शुरू करने से पहले जरा बराबर वेट करें, सोचें पहले जो पिछली चीज है उसको खाली करें, सिर्फ इतना सोच के हम कहाँ जा रहे हैं। कि आप यहाँ आने के लिए पहले सोचते तो है ना,
अभी अलग बात है कि प्रैक्टिस होने की वजह से खुद ब खुद निकल आते हैं, लेकिन सोचते इसी तरह से नमाज से पहले खड़े हो जाए, दुआ के कार्ड मौजूद है, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें। पांचों वक्त नमाजों में अगर वो नहीं पढ़ सकते, शायद दो मिनट से ज्यादा वो दुआएं नहीं लगती अगर प्रैक्टिस हो जाए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब बच्चा को कहेंगे और उसके तर्जुमे की तरफ तवज्जो करेंगे, खुद ब खुद आपको महसूस होगा कि आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ जज्ब हो रहे हैं। लेकिन क्या होता है, शैतान आगे कहता है अभी चार अगर नमाज पढ़ लो वही काफी है, अब उसमें ये दुआ भी शुरू करो, फिर उसमें ये भी करो। नमाज का नतीजा नहीं मिलता, रोजे का नतीजा नहीं मिलता, और फायदा किसको पहुंच रहा है, फायदा शैतानी ताकतों को, कि हम ईमान के लिहाज से मजबूत नहीं रहते, हम ईमान के लिहाज से कमजोर होते जाते हैं, जो जो कमजोर होते जाते हैं रिवर्स गियर लगता जाता है, हम मेहनत करके आगे बढ़ते हैं फिर रिवर्स गियर लग जाता है, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर कुछ ऐसा होना चाहिए कि आगे अगर 10 मीटर बढ़ रहे हैं तो पीछे 2 मीटर आए, ऐसा ना हो कि आगे 10 मीटर बढ़ रहे हैं तो पीछे खुदा ना खास्ता 20 मीटर आना हो। तो यहाँ पर अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जबानी ये बात फरमा रहा है, या बात है ला ताबुदु शैतान, शैतान की बंदगी मत करो, क्यों, इसलिए कि इन्ना शैताना काना लिर्रहमाने असीया, शैतान वो हस्ती है कि जिसने रहमान के इस्यान किया। शैतान की हिस्ट्री है, बहुत समय पर सुनी होगी, मौका है तो छोटा सा, शैतान आग से बना है, जिन्नियों में से था, जरूरी नहीं इसका मतलब है कि जिन्ना, तो जिन्नियों की क्वालिटी क्या है कि मटेरियल नहीं होते, नॉन मटेरियल, आग से बना है और आग से बनने की वजह से उसके अंदर खास ताकतें मौजूद हैं, और उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत की अजमत को महसूस किया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत की इताअत की। अब वो जैसे कि हमारे जमाने में भी होता है, बाज इबादत गुजार कोई माइंड ना करे, बाज इबादत गुजारों की आदत होती है पहली सफ में खास जगह पे ही बैठेंगे, अगर वो जगह नहीं मिली तो बस खत्म आ जाए, अब वो नमाज ही मेरी परेशान हो, हैं आते हैं डिस्कस करते हैं, मौलाना हमारा ये मसला ऐसा क्या, ये क्या है। अब इबादत जो है वो इबादत नहीं रही, अब इबादत स्टेटस सिंबल बन गई, और अगर ये नहीं करेंगे तो नतीजा क्या होगा, एक तो खुद भी सेटिस्फाइड नहीं है और दूसरे भी कहेंगे कि अच्छा अरे आज पता नहीं जो है वो पीछे रह गया, ऐसा नहीं। इबादत को बेशक लज्जत से अंजाम दें लेकिन इसको अपना स्टेटस सिंबल ना बनाए। शैतान का मसला क्या है, शैतान का मसला भी ये हो कि वहां पर शैतान के लिए इबादत क्या बन गई थी, स्टेटस सिंबल बन गया कि ये करना और ऐसे करना, और करता था, अब फरिश्ते भी देखते थे कि ये इबादत इस तरह से कर रहा, लेकिन जब इबादत के अगले मरहले पर अल्लाह ताला ने इन सबको डाला, This is called Rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, याद करो उस वक्त को जब तुम्हारे रब ने क्या कहा मलाइका से, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, तो मलाइका से कहा था, तो शैतान का क्या है, उसको स्टेटस मिला, क्या हुआ था, उसको अल्लाह ताला ने अपग्रेड किया, और जब अपग्रेड किया तो उसको कि मैं तो इबादत गुजार हूँ तो चलो और इबादत करता हूँ, अब जाहिर है उस वक्त सिंसियरली उसने किया होगा तभी उसको वो मौका मिला, लेकिन अब जब फर्दर अपग्रेडिंग के बजाय उस स्टेटस पे पहुंच के इम्तिहान देने की बात आए, फरिश्तों ने गुफ्तगू जरूर की, अता जरूफिया मई दिमाग दूसरे उन लोगों को डालेगा जो कौन बनाएंगे फसाद करेंगे, हम तो तेरी तस्वीर और हम नहीं करते रहते, फरमाए इन्नी आलमु मा ला तअलम, मुझे वो बात मालूम है जो तुम्हें मालूम नहीं है, फरिश्ते तस्लीम हो गए, सजदू सब क्या हो गए, सजदे में पड़ गए। अब ये वाला सजदा जो हम करते हैं ये वो ताजीमी सजदा है, वी डोंट नो और वी डोंट नीड टू केयर अबाउट इट, लेकिन क्या हुआ, इल्ला इब्लीस ने क्या कहा, अबा वस्तकबर, मना किया, चलो मना करता कुछ गुफ्तगू कर लेता, तकब्बुर किया, क्या कहा, उसको मिट्टी से पैदा किया, मुझे आग से पैदा किया, यानी वहीं से
उसकी थिंकिंग का अंदाजा हो जाता है कि उसको मिट्टी से पैदा किया, मुझे आग से पैदा किया, यानी आग से पैदा होने वाला उसकी नजर में, अल्लाह ताला की नजर में तो नहीं था, लेकिन वहां के माहौल में उसने इस बात को महसूस किया कि आग से पैदा होने वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मिट्टी से पैदा होने वाला इंपॉर्टेंट नहीं होता। नतीजा क्या हुआ? उसने सजदा करने से मेरे लिए ये बात काबिले कबूल नहीं है कि मैं मिट्टी के सामने। यहाँ से आके हम बंदगी की हकीकत को एक लफ्ज में समझते हैं, और बंदगी की हकीकत क्या है? बंदगी की हकीकत बता चुका हूँ सर, यहाँ पर एक टच, एक याद दहानी। बंदगी की हकीकत बहुत ज़्यादा इबादतें करना नहीं है, बहुत ज़्यादा रियाजतें करना नहीं है। बंदगी की हकीकत सिर्फ एक चीज़ है, वो ये कि इंसान इताअत के लिए राजी हो जाए, इंसान तस्लीम होने के लिए राजी हो जाए। अगर वो तस्लीम होने के लिए राजी हो जाता है, आप अपने लिए भी देख लीजिए, और हर एक किसी एक लेवल पर जाकर अटक जाता है। ये बड़ा इम्तिहान होता है कि हर कोई किसी एक लेवल पर जाकर अटक जाता है। दुआ ये कह रहे कि पाने वाले हम किसी लेवल पर ना अटके और आगे बढ़ते रहें, वरना क्या हो, जिस तरह शैतान एक लेवल पर आकर बैठ गया, हम भी उसी लेवल पर आकर बैठ जाएंगे। इसीलिए यहाँ पर क्या बोलते, रात आबुदे शैतान, ऐ मेरे बाबा ऐसे चा शैतान की तात ना करें। क्यों? इन शैताना सामना कर रहमाने आशिया, शैतान ने तो रहमान की मासियत की, और जो भी रहमान की मासियत करे उसकी इताअत नहीं होगी। एक और फॉर्मूला हमें पता चल गया, वो फॉर्मूला क्या है? यही से एक और फॉर्मूला निकला, क्या निकला, किसी को हुआ आइडिया? दावा शैतान की इबादत नहीं कीजिए, शैतान रहमान की नाफरमानी। क्या निकलता है कि जो कोई भी शैतान की पैरवी कर रहा है, हम उसकी भी पैरवी। क्यों? यहाँ पर ये कह रहे हैं रात आप शैतान, शैतान की पैरवी नहीं करो, फिर उसकी भी पैरवी मत करो जो शैतान की पैरवी कर रहा है। क्यों? इससे कि आपको लेके वहीं जाएगा ना, कहाँ लेके जाएगा वो शैतान? चेंज चलती है ना, MLM सिस्टम चलता है यहाँ पर, कि शैतान की इबादत करने वाला, अगर आप शैतान की इताअत नहीं करते, अपने वाला हम तो शैतान की इताअत नहीं करते, लेकिन आपके माशरे में कितने लोग ऐसे हैं? कभी आपने देखें, मोमिनीन की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन आपके अतराफ में ऐसे लोग हतमन पाए जाते हैं। ठीक है, हम कहते हैं कि जनाब किसी के बारे में आप पर्सनली तशखीस मत दें कि ये रहमान की दाद कर रहा है, ये शैतान की बात कर रहा है, लेकिन कुछ लोग खुल के आते हैं, हम तो कर ही शैतान की दाद रहे हैं, उसे नहीं बोलते, जाहिर में बताते हैं कि हम रहमान की दाद करते हैं। वहां पर आपको तशखीस देना होगी, और जब आप तशखीस दें तो उसके बाद शैतान की दाद से अपने आप को दूर रखें। या अबदे आयत नंबर 45, या अबदे इन्नी अखाफु अन यमस्सका अज़ाबु मिन अर-रहमान फतकून लिश्शैतान वलिया। ए बाबा, मुझे डर है कि अन यमस्सका अज़ाबु मिन अर-रहमान, कि अगर आप शैतान की इताअत करेंगे तो रहमान जो है उसका अज़ाब आप पर ना चलो। फतकून लिश्शैतान वलिया, तो आप शैतान के वली हो जाएंगे। अब यहाँ पर बात बिल्कुल वाजे है, और इसमें कोई ऐसी चीज नहीं कि मुझे बहुत एक्सप्लेन करना पड़े, लेकिन इस बात को ये जान लें कि अगर शैतान की इताअत की तो यमस्से का अज़ाब मिन रहमान। अब मोमिन के लिए अज़ाब की सूरत अलग है, काफिरों के लिए अज़ाब की सूरत अलग है। काफिरों के लिए अज़ाब की सूरत क्या है? जिस तरह से कौम लूत, कौम नूह, कौम आद, कौम समूद जिन पर अज़ाब आए, बनी इसराइल पर जो अज़ाब आए, ये सारी चीजें क्या हैं? ये काफिरों की। मोमिनों के लिए क्या है? मोमिनों के लिए पहले मरहले पर उसे किसी ऐसी चीज से गुजारा जाता है कि वो होश में आ जाए, नहीं आया फिर उसे किसी मरहले में गुजारा जाता है ताकि वो होश में आ जाए, नहीं आया तीसरी बार भी उसे किसी इम्तिहान, किसी तकलीफ, किसी परेशानी से गुजारा जाता है ताकि उसे होश आ जाए, लेकिन उसके बावजूद भी अगर उसे होश नहीं आया
फिर अल्लाह उसका रास्ता खोल देता है और फिर वो उस रास्ते पर जाता जाता है। और ये सिर्फ आम मोमिनों के लिए नहीं है, ये उन लोगों जिनको हमने आलमदीन के तौर पर पहचाना उनके लिए। हमने पिछले सालों में आपसे गुफ्तगू की एक शख्स के जो कितना इल्म-ए-दीन के लिहाज से और तक्वा और मारिफत के लिहाज से पहचाना जाता था, वो कैसे ऐसे हुआ हमें नहीं मालूम। हम ये जानते हैं कि आज वो वाज़ह तौर पर कहता है कि ये शिया मजहब ही गलत है और ये इमाम ज़माना की बात ही गलत है। पहले हमने बार वालों की बात की थी, आज हम अंदर वालों की बात। ये इमाम ज़माना का ना कोई तसव्वुर पाया जाता है, ना कोई अकीदा पाया जाता है, ये सब शियों की तरफ से अपनी बनाई हुई चीज़ है। हालांकि अगर इमाम ज़माना अलैहि सलाम के बारे में बात करें या कि कभी मौका मिले ज़रूर पढ़ें। हमारा अकीदा नहीं, सिर्फ हमारा अकीदा नहीं है, अहले सुन्नत का अकीदा है। और आज से नहीं, हुज़ूर अकरम के ज़माने से चीज़ चली आ रही है। तो लेकिन क्या है कि कहीं इंसान गलत चला गया, जो मैंने कहा ना पहले भी, अमल के दौरान भी और अमल के बाद भी, आपको इस बात पर नजर रखनी होगी कि कहीं गलती नहीं हो रही। वो सांप कहाँ गलत रस्से पर चढ़ गए हमें नहीं मालूम, लेकिन ये बात वाज़ह हो गई कि जब उन्होंने वाज़ह तौर पर इनकार किया। और ये ऐसी एक वाक्य नहीं, ऐसे कितने वाक्य हैं। बाहियत जो चली है वो कहाँ से चली है? चली तो यहीं से है ना। जो अब्दुल बहा था वो क्या था? पढ़ा लिखा आदमी था, जाहिर हमारी तरह की कोई चीज था। आहिस्ता आहिस्ता पलटा, उसने पहले दावा किया कि मैं नुमाइंदा इमाम ज़माना हूँ, फिर दावा किया कि मैं खुद हूँ, फिर कहा कि मैं रसूल ज़मान हूँ। उससे कहा अब उसके कहने से मसला नहीं, चलो पागल हो गया दीवाना हो गया। मजे की बात जो मैं आपको आज बताना चाहता हूँ क्या है, वो उसका कहना ताज्जुब बाबा नहीं, लोगों का कबूल कर लेना ताज्जुब। बहुत बड़ा मसला हमारे माशरे में ये कि लोग इतनी आसानी से चीजों को कबूल कर लेते हैं। क्यों? इसलिए कि पर्सनैलिटी से इंप्रेस हो। याद रखिएगा, पर्सनैलिटी से इंप्रेस होने का मसला क्या है कि फिर अगर खुदा ना अल्लाह ना करे वो पर्सनैलिटी दूसरे राह पे चली गई तो अब इंसान उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता। अरे अभी तक तो सब सही था, अब कैसे? नतीजा क्या है? नतीजा ये कि वो जाता है तो अपने साथ लोगों को भी लेकर जाता है। और ये आज के जमाने की बात नहीं, खुद मासूमीन अलैहिस्सलाम के जमाने के वाकयात हमारे पास मौजूद हैं, खुद हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के जमाने के वाकयात मौजूद हैं। सल्ले अल्लाह मुहम्मद व आले मुहम्मद। लोग इमाम की मौजूदगी में रास्ता छोड़ के दूसरे रास्ते पर निकल गए, वहां से जो सिलसिला शुरू हुआ। देखें अमीर उल मोमिनीन सलाम को तो छोड़ा छोड़ा वो खवारिज और दूसरी चीजें। आप देखें छठे इमाम अलैहिस्सलाम से जो लोगों ने रास्ता बदलना शुरू किया। हम तो गैबत के जमाने में फिर भी बहुत लकी हैं, अल्लाह ताला ने हमें हिदायत के रास्ते पर रखा हुआ है। वो लोग के जो उस जमाने में थे आहिस्ता आहिस्ता गुमराही की तरफ चले गए। और ग्यारहवें इमाम अलैहिस्सलाम के जमाने में तो बड़ी तादाद अलग हो गई। क्यों अलग हो गई? याद रखिएगा, आमतौर पर इंसान मकाम या माल इन दो चीजों की वजह से अपने खद से हट जाता है। क्या दो चीजें हैं? या मकाम, इज्जत, मकाम या माल। मकाम और माल इंसान को रास्ते से हटा देता है और फिर ऐसा हटा देता है कि फिर उसे इसके लिए वापस आना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए खुदारा कोशिश कीजिए कि जिसके साथ उठ रहे बैठ रहे हैं उसके अकेले को खंगाल लें, समझ लें, देख लें, चेक कर लें। और सबसे आसान तरीका अकीदे के खंगालने का यह है कि आया वो मेन स्ट्रीम में आके बात करने के लिए तैयार है या याद रखिएगा, मेन स्ट्रीम में लोग बहुत सी मरतबा तो बिल्कुल सही बात करते हैं, क्लोज गैदरिंग होती है उस पे जाके बातें शुरू होती है। और ये सिर्फ यहीं पर नहीं, आप ईरान चले जाइए, इराक चले जाइए, या अंजुमन जतिया का जो चक्कर शुरू हुआ था, क्या मसला था? उनका मसला भी ये था, मेन स्ट्रीम में वही बातें करते थे जो फिकह जाफरे की बात है। लेकिन फिर खुसखुसी, अभी आजकल एक नई चीज निकली है, बता दें आजकल एक ग्रुप निकला है कुम से पढ़े हुए
पढ़ के आए हुए बाज हम मामा बसर खुद तबर्रक रूप बनाते हैं और लोगों के घरों में रात को लेट नाइट सेशन करते हैं और वहां पर तबर्रक का सेशन होता है। आपको पता है इसका नुकसान क्या हो रहा है? चीजें तो लीक हो जाती हैं। आप एक व्हाट्सएप का बटन दबाए यहाँ के बजाय वहां चला जाए, चीजें लिखाई लोगों ने, ये आपके कुंभ में तरबियत दी जा रही है, कुंभ में तरबियत दी जा रही है, ये क्या चीज? देखिए कुछ लोगों का जाती अमल है, वरना तो हजर सिस्तानी हजर हामिनाई हजर दूसरे महाराज तकलीफ सबने इस बात को मना किया। अब फिर ये क्या है? अब सवाल आता है कि अगर मर्जी तकलीफ ने मना किया हुआ है तो फिर ये क्या है? जवाब ये आता है कि वो मना इसलिए किया जाता है कि पॉलिटिकल सिनेरियो है उसमें ये किया जा रहा है, ये है, लेकिन हकीकत में तो ये दीन का जुज है कि नहीं? तबारा दीन का जुज है। मैंने कहा तबारा दीन का जुज ना हो तो कैसे हम कहेंगे नहीं है? बिल्कुल तुम्हारा दिन का जुज है, काम वही करते हैं। फर्क कहाँ आता है? फर्क कहाँ आ रहा है पता? फर्क वहां आ रहा है जहां पर अमल का तरीका। इस्माइली भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी नमाज पढ़ते हैं। इस्माइली का नमाज का तरीका अलग, हमारी नमाज का तरीका अलग। गोरी भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी नमाज पढ़ते हैं। गोरियों की नमाज का तरीका अलग, हमारी नमाज का तरीका अलग। यहां से फर्क आ जाता कि जो तबर्रा मेन स्ट्रीम तशय्यो ने बताया है, मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ कि अब ये चीज खासी डेप्थ में लाई जा रही है और तबर्रा दीन का जुज है, कतई कोई इसमें गलत बात नहीं है। लेकिन कैसा तबर्रा? जैसे ज़ियारत आशूरा में किया हूँ भाई, उससे बढ़ के जब आप बात करते हो तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है देखो दूसरों के खुदाओं को बुरा मत कह देना, कहीं पलट कर नादानी में वो तुम्हारे खुदा को बुरा ना कह दे, है ना? फिर हम आते हैं, हम कहते हैं कि देखें हमारे पास स्टैंडर्ड क्या है, बेंचमार्क क्या है। हमारे पास बेंचमार्क सिर्फ अहले बैत अलैहिम सलाम, ये बात बिल्कुल 100% वाज़ह है कि हमारे लिए बेंचमार्क अहले बैत अलैहिम सलाम है। अब वो देखते हैं कोई अवतार है, कोई फलान है, कोई फलान है, आजकल देख रहे हैं टेलीविजन पे गुफ्तगू आ रही है जनाब कोई गौस है कोई फलान है, हमारे यहाँ कोई ऐसी चीज नहीं। हमारे एक चीज है और वो आयमे मासूमी दारे में सलाम है, जैसे कि मैंने इशारा किया था खैबत के जमाने में मर्जे तकलीफ, मर्जे तकलीफ की जिम्मेदारी है कि वो दीन के मसाइल को वाज़ह तौर पर बताए, उसके बाद आगे किसी और की कोई अथॉरिटी नहीं है। अब यहाँ पर जब हम आगे देखते हैं कि जनाब तबर्रा किया जा रहा है, ओपनली मना है, इस तरह से कतन क्लोजली भी जायज नहीं, लेकिन नुकसान किसको होगा? मुझे लगा ये एनालिसिस कीजिए, आप सब यही समझ लो नुकसान हमारा है। क्यों? इसलिए कि आज तबर्रा करें, कल उसी तबर इस तरह का तबर्रा, बड़ा तबर्रा तो अगर कोई लान को नहीं मानता है तो फिर कुरान मजीद की आयत को भी निकाल ले, वो एक अलग गुफ्तगू। लेकिन तबर्रा जो है वो इस तरह से के खुदा ना खास्ता वो गालियां देकर या वो जिस तरह से बाज जगहों पर मरसूम है, जाहिर है कि मैं नहीं बोल सकता, ये शरीयत ने कहीं इजाजत नहीं। मैं चैलेंज देता हूँ जो भी इस तरह से निजी महफिलों में और छतों पर बैठकर नौजवानों को बुलाकर तबर्रा करते हैं और बड़ा खुश होते हैं, इस काम से परहेज करें। उनको भी नसीहत कर रहा हूँ जो वो कर रहे हैं, अगर किसी जमाने में वो चीज़ जायज रही होगी हमें नहीं पता जो दलील देते हैं, आज के ज़माने में कतन जाके पूछ लीजिए, या आप आयतुल्लाह खामेनेई के मुखल्लिद हैं या सिस्तानी के मुखल्लिद हैं या बशीर हुसैन शेख बशीर हुसैन के मुखल्लिद हैं या हकीम के मुखल्लिद हैं, इससे चार के अलावा तो आजकल ज़्यादा तकलीफ नहीं हो रही है, नाज़िम करीम शिराज़ी भाई खुरासान वाले, लेकिन मेन स्ट्रीम तो यही है। आप जाके उनसे चेक कर लीजिए कि आया इस तरह का तबर्रा करना आज फायदेमंद है नुकसान है, उनसे पूछने की क्या जरूरत है? इंदर इंसान आला नफ्से बसीरा, हर इंसान खुद पूछे कि आज पाकिस्तान में अगर हम तबर्राओं की इन महफिलों को कॉमन करते हैं, हमारे घर में काम करने वाले हमारे ड्राइवर हमारे दूसरे लोग वो सुनते हैं और चीजों को आगे ले जाते हैं, 6 महीने साल में पता क्या हो? हम जो
دینی فرائض کھل کے ڈٹ کے جرات کے ساتھ ہمت کے ساتھ بغیر کسی پریشانی کے انجام دینے سب پہ پابندی لگ جائے گی. دیکھیں ابھی تک جو آپ کے سینئر علماء نے یہاں پر کوشش کی, وہ کیا کوشش کی ہے, وہ یہی کوشش کی ہے کہ کسی طرح سے سپریم کورٹ میں وہ فائل نہ پہنچ جائے جو بنائی گئی ہے. اور اس فائل میں کیا ہے, اس فائل میں یہی ہے کہ جناب اس ذاکر نے یہ گالی دی, اس ذاکر نے یہ گالی دی. درود پڑھ دینا پہلے میں عرض کر چکا ہوں, لیکن کیونکہ چیزیں پھر سامنے آ رہی, اور یہاں نقطہ بھی کہ شیطان آتا ہے اور آپ کو اکساتا ہے اس بات کی طرف, کہہ رہے اس سے بہتر کیا چیز ہو سکتی ہے, مجھے صرف اتنا بتا دیں, چلے ایک اور سوال دے دیں, اگر یہ نہیں کریں گے تو کوئی نقصان ہوگا کیا, اگر یہ نہیں کریں گے تو ان کی محبتیں ہمارے جوانوں کے دلوں میں آ رہی ہیں, کسی کے دل میں نہیں آنا, اب تک نہیں آنا, لیکن وہ کر کے جو نقصان ہوگا, اگر کسی زمانے میں وہ صحیح بھی تھا تو آج تقیہ کا زمانہ ہے, اور تقیہ دین کی عبادت کے لیے, پہلے جان کی عبادت کے لیے بات نہیں. اس لیے اگر خدا نہ خواستہ کسی مرحلے پر کوئی شخص اس طرح کی چیز میں انوالو ہو رہا ہے, اس کو نصیحت کریں, ان سے کہیں ہم شام بننا افورڈ نہیں کر سکتے, ہم عراق بننا افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, جس طرح سے آپس میں لوگوں نے گلے کاٹے تھے, پہلے شیعہ سنی گلے کاٹیں گے, پھر شیعہ شیعہ گلے کاٹیں گے, سنی سنی گلے کاٹیں گے, اس لیے کہ ٹینڈنسی تو موجود ہے نا, کہاں جائیں گے. اس لیے میں نصیحت کروں گا, یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے چچا سے کر رہے ہیں, یا بت لا تعبد الشیطان, اے بابا شیطان کی اطاعت مت کرنا, ان شیطان کان للرحمن عصیا, شیطان کسی بھی کسی نہ کسی طرح سے آپ کو رحمان کی معصیت کے لیے تیار کر دے گا. یا بت انی خوف, میرے بابا میں ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اہم یمس سے کا عذاب من الرحمن ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمان کی طرف سے عذاب آ جائے, فتکون للشیطان ولیا, اور آپ ایسی حالت میں ہو جائیں کہ شیطان آپ کا ولی بن جائے. ولی کے ہم نے مانا ایک ہی نہیں ہے, کیا مانا ہے, سرپرست صاحب اختیار, اللہ ولی الذین آمنوا والذین کفروا اولیاء هم الشیطان اور الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات. تو یہاں پر یہی فرما رہے ہیں, فتکون للشیطان ولیا, اب آپ شیطان کے لیے ولی بن جائیں یا شیطان آپ کے لیے ولی بن جائیں, نتیجہ کیا ہوگا, نتیجہ ایک ہی ہے کہ ہم پوری طرح سے اللہ کی اطاعت سے باہر نکل چکے ہوں گے, اور سمجھ رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کل کے لیے تھوڑا سا دیکھ لیں تاکہ پہلے کر کے آ سکیں. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراہیم, اے ابراہیم کیا تم ہمیں اپنے ہمارے رب سے دور کرنا چاہتے ہو, لئن لم تنتہی لارجمنک, اگر تم نے اپنے آپ کو اس کام سے نہیں روکا تو تمہیں رجم کر دیا جائے گا, وہجرنی ملیا, اور تمہیں بالکل اکیلا چھوڑ دیا جائے گا, کوئی تمہارا پوچھنے والا اور پرسانے حال بھی نہیں ہوگا. قال سلام علیہ, اب حضرت ابراہیم نے غصے میں نہیں آئے, حضرت ابراہیم ناراض نہیں ہوئے, پریشان نہیں ہوئے, پوری اسٹریٹجی اللہ تعالیٰ نے ان کو دی. قال سلام علیک, سأستغفر لك ربی, میں بہت جلدی آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ کروں گا, انہو کان بی یا اللہ سبحانہ وتعالی جو ہے وہ بہت زیادہ حق میں مہربان ہے اور خیال کرنے والا ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اب تیار ہو رہے ہیں اس چیز کی طرف آگے بڑھنے کے لیے جو تاریخی عمل ہے. اس تاریخی عمل میں کس طرح سے ساری چیزوں کو آگے بڑھاتے ہیں اس کی طرف توجہ کرنا ضروری ہے. بس میں عرض کرتا چلوں گا کہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ ہم شب قدر کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور ہمیشہ تذکر دیتا رہا ہوں, آج بھی تذکر دوں گا, 14 رمضان کی رات آ گئی ہے, اور اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنی توفیقات میں شامل حال رکھا ہے. لیکن اب تیاری یہ کیجیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے زندگی دی, صحت دی, سلامتی دی, تو ہم 19
21 23 कम से कम इन तीन रातों में अपने आप को इस तरह से तैयार करें कि जब हमारी तकदीर लिखी जा रही हो तो हमारी तकदीर में कुछ और लिखा जाए या ना लिखा जाए, एक चीज लिखी जाए और वो क्या है कि इसका खात्मा बिलखैर। हमारी तमाम दुआओं का जो महवर है वो यही है कि पहले हमारा इख्तिताम बर खैर कर। देखिए ये जो शैतान है ना, ये हत्ता आखिरी लम्हे तक आता है और आखिरी लम्हे तक इंसान को बहकाने की कोशिश करता है। इसीलिए मासूम अलैहि सलाम ने फरमाया मिलाद सिर्फ ये नहीं है कि आप पूरी जिंदगी इताअत और इबादत करें, मिलाद ये है कि आपकी मौत ईमान पर है और उसके लिए आपको तवज्जो करनी पड़ेगी, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। जस्ट पासिंग द टाइम इस हालत में ये काफी नहीं होगा, इसलिए कि पासिंग द टाइम में चीजें लैप्स होना शुरू होती हैं और एक वक्त इंसान की आंख खुलती तो बहुत दूर निकल गया होता है। इसलिए आंखें खुली रखें, जहन खुला रखें, दिल खुला रखें और अल्लाह ताला से गिराते हैं मांगे। नहीं मालूम अब तक हम दुआ कौन सा संभाले की तरफ तवज्जो कर सके नहीं कर सके, एक बार जरूर तवज्जो कीजिएगा, एक बार दुआ कौन सा संभाले की तरफ तवज्जो कीजिएगा और देखिएगा कि वहां पर मासूम किस तरह से मतलब आज की रात से अगर आप शुरू करें और रोज एक सफा इंग्लिश या उर्दू ट्रांसलेशन सब जगह मौजूद है आप उठा लीजिए ट्रांसलेशन पढ़ें, लेकिन तवज्जो के साथ। आप चाहे आधा सफा पढ़ें लेकिन उसे न्यूज़पेपर रीडिंग न कीजिएगा, उसे समझ के कि ये कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, मैं नहीं कहता कि उसकी डेक पे चले जाइए लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा कि उन अल्फाज के माना पर गौर कीजिए और अपना अल्हम्दुलिल्लाह दुआ इफ्तिताह भी हुई और माशाल्लाह तर्जुमे के साथ आप लोग पढ़ते रहे तवज्जो करते रहे। दुआ होगा संभाली का इतना टाइम नहीं है, इंशाल्लाह शबाए कदर में डॉक्टर मोहम्मद साहब इंशाल्लाह उन मुख्तसर तरीके से अपने दुआ पढ़ेंगे, लेकिन उसके बावजूद मैं एम्फसाइज करूँगा कि प्लीज़ एक मरतबा कोशिश ज़रूर कीजिए कि आप दुआ होगा संभाली का तर्जुमा पढ़ें ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से कैसे जाना है। पहले वाले तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद के वास्ते अजमत और तेरे रहमत का वास्ता, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा, हमारे आमाल को कबूल फरमा, हमारी नस्लों की इस्लाह फरमा। जहाँ जहाँ मोमिनीन परेशान है खुसूसन ये जो धमाके हो रहे हैं इराक में शाम में दूसरी जगहों पर पालने वाले, इन मोमिनीन की जान माल आबरू की हिफाजत फरमा, इन शहीदों के दर्जात को बुलंद फरमा, जख्मी हुए ने जल्द अज जल्द शफाए कामिल अता फरमा, दाइश और दाइश के दोस्तों और दाइश के चाहने वालों और दाइश के मानने वालों सबको जल्द अज जल्द नाबूद फरमा, इस मुल्क को अमन का गहवारा बना दे, मुसलमानों में इत्तेहाद और मोहब्बत की फिजा को कायम फरमा दे। पाने वाले शबे कदर में हमें बेहतरीन तरीके तेरी तरफ रुजू करने की तौफीक अता फरमा, जमाने के इमाम को हमसे राजी फरमा, उनके ज़ुहूर में ताजीद फरमा, तमाम अरवाए मोमिन मोमिनात शुहदा सुलहा आप सबकी मज़मून के लिए पाते हैं।